यदि आप भी खांसी, बलगम और गले की खराश से परेशान हैं तो एक काम करें। इसके लिए एक नींबू को 20 सेकंड तक गैस पर रख दीजिए। जब वह थोड़ा काला पड़ने लग जाए उसके बाद उसे उतार कर उसका रस निकाल लीजिए। इस गरम गरम रस में 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाइए और ऊपर से थोड़ा सा काला नमक डाल लीजिए। तो ये मिश्रण आपके शरीर में म्यूकोलिटिक एक्शन को शुरू कर देता है, जो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी और बलगम को जड़ से खत्म करने में सहायक है। तो ठंड के समय में बहुत से लोगों को इस उपाय की आवश्यकता पड़ेगी, इसलिए इस वीडियो को सभी के साथ में शेयर करें।